अगर आपको हर विंटर कफ होती है, ये रील आपके लिए है। पर सवाल ये है, विंटर में ही कफ क्यों बढ़ जाती है? सबसे पहला रीज़न ठंडी हवा और ड्राई एयर। ये हमारे थ्रोट और नाक को सुखा देते हैं और जब लाइनिंग ड्राई होती है ना, तो कफ इजीली ट्रिगर हो जाती है। दूसरा रीज़न, विंटर में हम ज़्यादातर घर के अंदर रहते हैं। क्लोज्ड रूम्स, कम वेंटिलेशन, वायरस को बस इतना ही चाहिए होता है। और तीसरा, ठंड में इम्यूनिटी थोड़ी स्लो हो जाती है, बॉडी खुद को वार्म रखने में बिजी होती है, तो इन्फेक्शंस को एंट्री इजी मिल जाती है। इसलिए विंटर्स इक्वल्स टू कफ सीजन। पर याद रखिए, हर कफ इन्फेक्शन नहीं होती, कभी कभी ये बॉडी का डिफेंस मैकेनिज्म भी होता है। बस कफ को इग्नोर मत करिए, समझिए, ऑब्जर्व करिए और विंटर में बॉडी को थोड़ा एक्स्ट्रा केयर दीजिए। ओमियो कफ सिरप, योर everyday solution for your cough.